हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब। आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज या सेट कैसे कर सकते हैं। तो इसी वीडियो में आपको बताने वाले हैं। वीडियो की पूरी जानकारी के लिए वीडियो लास्ट ज़रूर देखना है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत सिंपल स्टेप हैं जो आपको देखनी है, फॉलो करनी है। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज या सेट करने के लिए सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग को ऑन करेंगे। सेटिंग ऑन करने के बाद में यहाँ से आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जिसमें से यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है साउंड का। साउंड पे आपको क्लिक करना है। साउंड पे क्लिक करने के बाद में यहाँ से आपको ऑप्शन देखने को मिलता है फ़ोन रिंगटोन का। फ़ोन रिंगटोन पे क्लिक कर लेंगे। यहाँ से आपको जो भी रिंगटोन सेट करनी है अपने फ़ोन में इस तरह से सेट कर लेंगे। इसके बाद आपको बैक होना है तो यहाँ से आपके फ़ोन में रिंगटोन सेट हो जाती है। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।